केदारनाथ धाम में भक्तों की भारी भीड़ देखने को मिल रही है। वहीं इसी बीच केदारनाथ में हादसे की खबर भी निकलकर लगातार सामने आ रही है। दरअसल चौराबाड़ी के ऊपर हिमालय की पर्वत श्रृंखलाओं में रविवार को एक ग्लेशियर टूट गया। इस दौरान गुब्बार उठा और कुछ देर बाद गहरी खाई में समा गया। इस समय मंदिर परिसर में भारी संख्या में भक्त मौजूद थे और उन्होंने अपने कैमरे से इस हादसे को कैद कर लिया। हादसे पर संज्ञान लेते हुए जिला आपदा प्रबंधन अधिकारी नंदन सिंह रजवार ने बताया कि गांधी सरोवर के ऊपर सुबह करीब 5 बजे एवलांच आया। हालांकि किसी जनमाल का नुकसान होने की खबर अभी तक निकलकर सामने नहीं आई है। और ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए जुड़े रहिए जनतंत्र टीवी के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर।